कातिल की गाड़ी। अरे बाप रे, कैसे रोकूं? अब मैं कहाँ जाऊं, किधर छुपूं, समझ में नहीं आ रहा है। गौर से देखिए अंदर कौन है। वो मेरी मौत है, मौत। कौन चला रहा है, कैसे चला रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा है। आप कहाँ से बोल रहे हैं? इंस्पेक्टर, वो गाड़ी आ रही है, मेरे पास आ रही है। हेलो मिस्टर डिकोस्टा, आप इंस्पेक्टर, बताइए आप मुझे कहाँ बचा पर लीजिए। हैं?